शिमला मिर्च मटन कीमा बनाने के लिए कुकर में एक बड़ा चम्मच तेल डालें। बारीक कटी हुई 2 मीडियम साइज़ की प्याज डालकर फ्राई कर लें। 1 चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट, 1 चम्मच लाल मिर्च पाउडर, 1 चम्मच काली मिर्च पाउडर, 1 चम्मच धनिया पाउडर, आधा चम्मच हल्दी पाउडर, थोड़ा गरम मसाला डालकर फ्राई कर लें। दो कटे हुए 2 मीडियम साइज़ के टमाटर, आधा कप कीमा, 1 कप मेथी भाजी, 1 कप धनिया पत्ती, स्वाद अनुसार नमक डालें। आधा गिलास पानी डालकर मिक्स करके हाई फ्लेम पे 2 सीटी आने दें। 2 सीटी आ चुके हैं, देखिए कीमा गल चुका है। 1 कप आलू, 1 कप बीन्स, 1 कप शिमला मिर्च, आधा कप मटर डालकर हाई फ्लेम पे 1 सीटी आने दें। देखिए कीमा और वेजिटेबल बनके तैयार हो चुका है। अब शिमला मिर्च में स्पून की मदद से वेजिटेबल और कीमे का मिक्सचर फिल कर लेंगे। डंड को बंद करके पैन में 1 चम्मच तेल डालें। शिमला मिर्च रख के लो फ्लेम में प्लेट ढक के इसे फ्राई कर लें। चारों तरफ से इस तरह से फ्राई कर लें। देखिए शिमला मिर्च मटन कीमा बनके तैयार है।